चलो आज मैं आप लोगों को ये चीज बता ही देता हूँ कि भाई हम लोग अपने डर्ट बाइक का काम कब चालू करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को कहना चाहता हूँ कि भाई जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जिससे आने वाला व्लॉग आपके पास जल्दी से पहुँच जाए। आप लोगों को तो पता है कि भाई इस वाले डर्ट बाइक को बनाने के लिए हमारे हाथ में एक अच्छा खासा अमाउंट होना तो बहुत ज्यादा जरूरी है, लेकिन अभी हमारे हाथ में भाई इतना अच्छा अमाउंट तो है नहीं कि हम लोग इसका काम भाई जल्दी से चालू कर सके। मगर आप लोग भाई मेरे इस वाले व्लॉग पे अगर अच्छा खासा प्यार दिखाते हो और मेरे पेज को भाई फॉलो एंड सब्सक्राइब करते हो तो हम लोग इस पे बहुत जल्दी काम चालू कर देंगे। तो ये वाला डिसीजन तो भाई अब आप लोगों के हाथों में है।